अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मैं आप लोगों के साथ मैकरोनी की रेसिपी शेयर करूंगी। ये बहुत सिंपल तरीके से मैंने बनाई है, जो हर वक्त हर मौजूद होती है। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ बंद गोभी, प्याज और टमाटर का पेस्ट। यहाँ पे मैंने लहसुन थोड़े से तेल में तले हुए लिए हैं। तो यहाँ पर अब हम आ जाएंगे लहसुन और ज़ीरा से इसको भगाड़ देंगे। फिर तमाम जो हमने प्याज और बंद गोभी ली थी, काटी थी, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। इसके बाद इसको अच्छे से चला लेंगे। इसको ज़्यादा नहीं पकानी है, हल्की हल्की क्रिस्पी रखनी है। यहाँ पे हमने टमाटर का पेस्ट डाल दिया है और ये हम 1 चम्मच के करीब जो हमने दही डाला, उसके बाद हमने 2 स्पून दूध डाल दिया। रेसिपी को बनाने के बाद कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। यहाँ हमने नमक डाला है, रेड चिली पाउडर डाली है। इसके बाद हम यहाँ पे मैगी मसाला यूज़ कर रहे हैं। इसके बाद हम यहाँ पे काली मिर्च का इस्तेमाल करेंगे और फिर उसके बाद हम इसमें मायोनीज़ और केचप डाल देंगे। अगर आपके पास मैगी मसाला नहीं हो तो आप चाट मसाला और थोड़ी सी कुटी हुई मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। केचप और मायोनीज़ डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ हमने मैकरोनी को ऑलमोस्ट बॉईल करके रख लिया था। फिर उसके बाद मैकरोनी में केचप डाल के और मायोनीज़ डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आपके पास मौजूद हो। इंशाल्लाह इससे अच्छी आपको मैं रेसिपीज़ बना के शेयर करूँगी। मैकरोनी को आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा क्योंकि ये बहुत झटपट और बहुत इजीली बनती है। घर में हर सामान इसका मौजूद होता है। तमाम मसाला जितना भी हमने बनाया था इसमें हम ऐड कर देंगे और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो बहुत अच्छी लगेगी और इस चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएंगे। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़। अपना ख्याल रखिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह।